So hi everyone and welcome back once again to the channel. A very good evening to all of you. So आपने thumbnail देख लिया होगा. Today I am here to talk about something which is completely different for all of you. Today I am not going to talk about how to cover GA. Today I am not going to talk about how to cover government schemes, ESI, FM, PIB current affairs, RBI 247. Nothing. I am not going to talk about anything related to the syllabus of the examination. What we are going to discuss today is why do we fail in the examination? What is the primary reason behind it despite a lot of hard work, right? बहुत सारी मेहनत करने के बाद भी हम एग्जाम नहीं निकाल पाते हैं, क्या रीजन है उसके पीछे एंड हाउ टू ओवरकम दैट रीजन, हाउ टू ओवरकम दैट थिंग, राइट? सो मेरे हिसाब से सबसे जो बड़ा रीजन है इज दैट वी डू नॉट लव द एग्जामिनेशन. ठीक है, सो टुडेज टॉपिक इज हाउ टू लव द एग्जाम. ठीक है, हम अपने एग्जाम को कैसे प्यार कर सकते हैं, बिकॉज देखो जिस चीज से आप प्यार करते हैं ना उसको पाने के लिए आप कुछ भी करोगे, राइट? तो जब हम किसी चीज से प्यार करने लग जाते हैं तो हमारा हार्डवर्क, हमारा डेडिकेशन, हमारा मोटिवेशन अपने आप ही ऊपर जाने लगता है. तो बहुत सारी बातें मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में एंड आई विल ऑल्सो टेल यू दैट हाउ यू कैन लव द एग्जामिनेशन. चलो स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले लेट अस डिस्कस व्हाई डू वी फेल इन द एग्जामिनेशन. एंड प्लीज एक बात मैं पहले ही बता देता हूं यहां पे कि ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो हार्डवर्क करना जानते हैं. जो मेहनत नहीं कर रहे हैं प्लीज लीव इट राइट नाउ. यू नीड टू डू द हार्डवर्क. हार्डवर्क तो करना ही पड़ेगा, वो भी मैं आपको समझाऊंगा कि वो कहां से कनेक्टेड है, राइट? सो फर्स्ट ऑफ ऑल द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाई डू वी फेल इन एग्जामिनेशन. ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है. डिस्पाइट अ लॉट ऑफ हार्डवर्क, डिस्पाइट गिविंग अ लॉट ऑफ टाइम टू द एग्जामिनेशन, डिस्पाइट स्टिकिंग टू द टाइम टेबल, डिस्पाइट कवरिंग द एंटायर सिलेबस, व्हाई डू वी फेल इन द एग्जामिनेशन. The reason is not the lack of knowledge. The reason is not the lack of wisdom. The reason is not that you have given less amount of time. The reason is you are not loving the examination. Now, what do I mean by you are not loving the examination? Dekho, success ka ek basic formula hota hai. Success is directly proportional to love. Success is directly proportional to the work. To loving the work which you are doing. Okay? Success is directly proportional to loving the work which you are doing. And I hope, I believe that you guys know the meaning of directly proportional. The more you love the work you are doing, the more success you will have. The less you love the work you are doing, the less success you will have. Right? Now, expanding this formula, agar main is formula ko expand karunga na, to when we remove this proportionality sign, जब ये proportionality का sign हम हटाते हैं, science students को पता होगा, when we remove this proportionality sign, हम एक constant लगाते हैं, right? There is a need of constant, and that constant guys is hard work. That constant is what? Hard work. So hard work तो आपको करना ही पड़ेगा. That is something which is constant. Now the level of success, your success is decided by how much you love your examination or how much you love any particular thing which you are doing, right? So hard work, yaad rakhenge, it is constant. If you are not doing the hard work, please leave the video right now, right? Abhi chhod do. Hard work is a constant which you have to do, but loving the process, loving the exam, loving the thing, whatever work you are doing, if you love that work, the success will automatically there. And the prime example is Team India today. Aap dekh rahe honge, abhi World Cup mein, they have won 8 matches. Right, 8 matches, there is not even a single defeat. Now, have you observed the attitude of Indian cricket team in this World Cup? They are just enjoying it, they are just loving it. So when you love the process, when you love the exam, results will definitely be there. Okay, so this I believe is the reason that we fail in the examination. Now you must be wondering that main ye baat samajh nahi pa raha hu ki why do I not love the examination and how can I love this examination? Don't worry, everything will be clarified. So the reason that we fail in the examination, despite a lot of hard work, despite a lot of everything that we can give to the exam, is that we do not love the exam. Utna pyar hum usko nahi kar rahe jitna usko chahiye, right? Jitna usko chahiye. Aapne ek ped lagaya hai, aapne ek poda lagaya hai. Agar aap usko required amount of nutrient nahi doge, it will not give you the yield. It will not give you the fruits. राइट पानी आपको पानी उसको देना ही पड़े, अदरवाइज इट विल नॉट गिव यू एनी काइंड ऑफ फ्रूट. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाई डू वी नॉट लव द एग्जाम.
ठीक है, अब आपको लग रहा होगा ना कि यार मेरे को तो लगता है मैं प्यार करता हूं, बट एक्चुअली नहीं लग रहा है, एक्चुअली यू डू नॉट लव द एग्जामिनेशन. सो द क्वेश्चन इज व्हाई डू वी नॉट लव द एग्जामिनेशन, एंड द आंसर टू दिस क्वेश्चन लाइज विद इन द ब्रेन इटसेल्फ. जो हमारा ब्रेन है ना वो इस तरीके से डिजाइंड है कि उसको कंफर्ट जोन में रहना है हमेशा. आवर ब्रेन इज डिजाइंड इन अ मैनर दैट इट लव्स द कंफर्ट जोन, एंड बिटवीन एग्जामिनेशन एंड बिटवीन द रिजल्ट ऑफ द एग्जामिनेशन. इफ आई वुड आस्क यू बिटवीन एग्जाम एंड बिटवीन द रिजल्ट ऑफ द एग्जामिनेशन विच विल गिव यू मोर कंफर्ट, ऑब्वियसली रिजल्ट विल गिव अस द मोर कंफर्ट, एंड दैट्स व्हाई इट इज यू नो हमारे ब्रेन की वायरिंग इस तरीके से हो रखी है कि वो रिजल्ट की तरफ अट्रैक्ट होता है, और हमारा जो प्यार है वो रिजल्ट की तरफ ज्यादा होता है और एग्जामिनेशन की तरफ कम होता है. अब ये अनकॉन्शियसली हो रहा है, सबकॉन्शियसली हो रहा है या कॉन्शियसली हो रहा है, दैट डिपेंड्स ऑन एन इंडिविजुअल. बट हम सब का झुकाव, हम सब की इंक्लिनेशन, आर इंक्लिनेशन इज ओनली टुवर्ड्स द रिजल्ट एंड नॉट टुवर्ड्स द प्रोसेस, नॉट टुवर्ड्स द एग्जामिनेशन. बट वंस वी स्टार्ट लविंग द एग्जामिनेशन, लविंग द प्रोसेस, ही अपने आप ही आ जाएगा. दिस इज जस्ट अ रिवॉर्ड, दिस इज जस्ट अ रिवॉर्ड. ठीक है जी, और हमारा ब्रेन की वायरिंग इस तरीके से है कि वो इस प्रोसेस को, पहले उसको एग्जाम को लव करना पड़ेगा एंड देन उसको रिजल्ट को लव करना पड़ेगा, बट इट एस्केप दिस वेरी इंपॉर्टेंट प्रोसेस एंड इट स्टार्ट लविंग द रिजल्ट, और इसकी वजह से एग्जाम जो है वो छूट जाता है. एग्जाम के टूवर्ड्स जो हमारा लव है, जो हमारा अफेक्शन है, वो छूट जाता है. राइट, अगेन वो मैं पेड़ वाला एग्जाम्पल लूंगा. जब आप एक पौधा लगाओगे तो आप जब तक उसमें पानी नहीं डालोगे, उसको प्यार नहीं करोगे, तब तक वो आपको फ्रूट्स नहीं देगा. फ्रूट्स आर द रिजल्ट, फ्रूट्स आर द रिवॉर्ड्स. राइट, जो माँ बाप होते हैं अपने बच्चों को पैदा करते हैं, जब उसको पालेंगे पोसेंगे नहीं, बड़ा नहीं करेंगे, तब तक हम उससे एक्सपेक्टेशंस नहीं रख सकते. राइट, सो दिस इज हाउ द ब्रेन इज डिजाइंड. राइट, एंड दिस इज द रीजन दैट वी डू नॉट लव द एग्जामिनेशन. नाउ अगेन यू मस्ट बी वंडरिंग, नेक्स्ट क्वेश्चन दैट मस्ट बी कमिंग टू योर माइंड, Isn't it a natural process to take care about the results? क्या ये तो natural बात है यार, अगर हम किसी चीज की तैयारी कर रहे हैं तो हमें results के बारे में चिंता तो होगी. It is very natural to care about the results. देखो यार, what I believe, the answer to this question which I want to give here, what I believe is that nothing is natural with respect to the brain. We develop our brain, right? हमारी जो human body की capacity है या human mind की जो capacity है, we have to develop it. राइट, ऐसा कुछ भी नहीं है दैट इट इज नेचुरल टू केयर फॉर द रिजल्ट्स. द पीपल हु क्लियर दिस एग्जामिनेशन यू नो सबकॉन्शियसली और बिना उन्हें पता ही है, वो एग्जाम को प्यार करने लग जाते हैं एंड दे जस्ट क्लियर द एग्जामिनेशन. उन्हें पता भी नहीं है बट दे लव द एग्जामिनेशन. ठीक है, सो जो हमारा ब्रेन है उसकी वायरिंग इस तरीके से है जिसकी कोई लिमिट नहीं है. द ब्रेन हैज नो लिमिट, इट हैज वायर्ड इन अ वे दैट इट हैज नो लिमिट्स. सो यू कैन यू नो अपने दिमाग को आप ये समझा सकते हो, यू कैन एक्सप्लेन योर ब्रेन, यू कैन ट्रेन योर ब्रेन इन अ वे दैट इट स्टार्ट लविंग द एग्जाम एंड नॉट द रिजल्ट. एंड रिजल्ट तो अपने आप ही आ ही जाएगा, उसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है. ओके, नाउ द वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाउ टू डू इट, हाउ टू लव द एग्जामिनेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल द वेरी फर्स्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज यू नीड टू गेट योर सेल्फ आउट ऑफ द माइंड सेट ऑफ स्कूल और कॉलेज. नाउ व्हाट डू आई मीन बाय दिस, इसको थोड़ा ध्यान से समझेंगे बिकॉज दिस इज समथिंग विच इज द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस वीडियो, दैट हाउ यू हैव टू लव द एग्जाम. गेट योरसेल्फ आउट ऑफ द माइंडसेट ऑफ स्कूल एंड कॉलेज. सो व्हाट इज दैट माइंडसेट ऑफ स्कूल एंड कॉलेज? इन स्कूल एंड कॉलेजेस व्हाट यूज्ड टू हैपन वाज वी जस्ट हैव टू पास अ क्लास, वी जस्ट हैव टू जंप फ्रॉम लेट्स से क्लास 8th टू क्लास 9th, एंड देयर इट वॉज अ कंपल्शन, देयर इट वॉज अ कंपल्शन कि हमें इस क्लास को, इस एग्जाम को, इस क्वेश्चन पेपर को पास करना ही पड़ेगा. ओनली देन विल बी प्रमोटेड फ्रॉम दिस क्लास टू नेक्स्ट क्लास. सो देयर वाज अ कंपल्शन दैट यू नीड टू क्लियर द एग्जामिनेशन. ठीक है, और आप पढ़ते थे जैसे मर्जी पढ़ो, कुछ भी करके आप लोग पढ़ते ही थे. राइट, बट हेयर इन दिस कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन वर्ल्ड इट इज नॉट लाइक दैट. यहां पर आपको एग्जामिनेशन से प्यार बिल्कुल भी नहीं था. क्यों नहीं था? बिकॉज इट वॉज अ कंपल्शन. और जब भी हम हमारे ऊपर कोई जबरदस्ती हम काम करवाया जाएगा, वी डू नॉट लव दैट वर्क. ऑब्वियसली इट इज अगेन अ ह्यूमन टेंडेंसी. राइट, सो इट्स यू हु हैव डिसाइडेड टू गिव द एग्जामिनेशन. सबसे पहली बात तो यह है, आपको किसी ने बोला तो नहीं है कि आरबीआई का पेपर दो जाके या नबार्ड का दो या सेबी का दो.
हैज एनीवन टोल्ड यू, हैज एनीवन मेड इट कंपल्सरी फॉर यू टू गिव द एग्जामिनेशन? ऑब्वियसली नो. विच मीन्स देर इज नो कंपल्शन टू गिव द एग्जामिनेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल आई बिलीव दिस इज क्लियर. सो वट आई हैव टोल्ड यू, नंबर वन, यू नीड टू गेट योर सेल्फ आउट ऑफ द माइंड सेट ऑफ स्कूल एंड कॉलेज. नंबर टू, यू नीड टू टेल योर ब्रेन दैट इट्स ओनली यू हू हैव डिसाइडेड टू गिव दिस एग्जामिनेशन, नोबडी हैज टोल्ड यू. अगर आप सोसाइटी के प्रेशर में आके पेपर दे रहे हो ना, छोड़ दो, मत दो, मत दो. अभी मैंने पिछली क्लास में एक बात बताई थी दैट वॉट यू वॉन्ट टू डू, यू नो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट देन वॉट यू वॉन्ट टू बी, वो उससे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. तो कोई कंपल्शन नहीं है आपके पास, ये आपको अपने दिमाग को ट्रेन करना है. तो अगर कोई कंपल्शन नहीं है ना, जब हम अपने मन से कोई काम कर रहे हैं, अपने हार्ट एंड सोल से कोई काम कर रहे हैं, वी टेंड टू लव दैट वर्क. याद करो जब आप क्रिकेट खेलने जाते हो या वट एवर गेम दैट यू लाइक, जब भी आप वो गेम खेलने जाते हो, जब भी आप वो कोई चीज करने जाते हो, तो आपका कितना मन लगता है, राइट? आपका मन ही नहीं करता कि आप उसको छोड़ के आओ. या किसी भी चीज में आपका मन लगता है, लेट्स से इट इज पबजी, स्क्रॉलिंग द इंस्टाग्राम रील, स्पेंडिंग टाइम विद योर पार्टनर, बी इट बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड. एंड तो जिस भी चीज में आपका सबसे ज्यादा मन लगता है ना, आपको पता चलेगा कि आपका टाइम ऐसे बीत गया. सो यू नीड टू डू दैट सेम, यू नीड टू हैव दैट सेम फीलिंग फॉर द एग्जामिनेशन एज वेल, राइट? क्योंकि कोई कंपल्शन नहीं. अगर जबरदस्ती कर रहे हो तो आज ही छोड़, ठीक है? नाउ लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अब अगेन तीसरा स्टेप जो कि आपको फॉलो करना है इन द प्रोसेस ऑफ यू नो फॉर लविंग द एग्जामिनेशन इज यू नीड टू गिव द एग्जामिनेशन नॉट फॉर द रिजल्ट्स. यू नीड टू गिव द एग्जामिनेशन नॉट फॉर द रिजल्ट्स, यू नीड टू गिव द एग्जामिनेशन फॉर सेल्फ इवैल्यूएशन, ठीक है जी? आप जब एग्जाम आरबीआई ग्रेड बी का एग्जाम देने जाओगे एंड यू पिक अप दिस सिलेबस, लेट्स से टुडे यू आर स्टार्टिंग द प्रिपरेशन फॉर आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन, आफ्टर वन मंथ यू नीड टू सेल्फ इवैल्यूएट व्हाट हैव यू डन टिल नाउ एंड व्हाट ऑल प्रोग्रेस हैव यू मेड. यू नीड टू डू द क्रिटिकल एनालिसिस, यू नीड टू डू द क्रिटिकल एनालिसिस, ठीक है? अब यहां पे बाय मीनिंग ऑफ सेल्फ इवैल्यूएशन और क्रिटिकल एनालिसिस, I do not mean to judge yourself. Exactly, मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि आपको अपने आप को जज करना है, जज नहीं करना है. ऐसा मत करना, क्रिटिकल एनालिसिस इतना कर दो कि एक महीने के बाद कहो छोड़ा यार मेरे बस के नहीं है, मैं तो गलत हूं, मैं तो बेवकूफ हूं, मेरे को नहीं आता. ऐसा भी नहीं करना है. क्रिटिकल एनालिसिस ऑफ वट एवर यू हैव डन, सेल्फ इवैल्यूएशन ऑफ वट एवर यू हैव डन, एंड आफ्टर डूइंग सेल्फ इवैल्यूएशन एंड क्रिटिकल एनालिसिस यू नीड टू डू द इंप्रूवमेंट. यू नीड टू इंप्रूव इन द एरिया वेयर एवर यू आर लैकिंग. And ये प्रोसेस ट्रस्ट में आप एग्जामिनेशन तक चलाते रहो, यू विल स्टार्ट लविंग द एग्जामिनेशन, यू विल नेवर एवर केयर अबाउट द रिजल्ट्स एंड यू विल लव द एग्जामिनेशन. एंड देखो रिजल्ट तो अपने आप ही आएगा, ठीक है जी? रिजल्ट एक बाय प्रोडक्ट हम सब जानते हैं. एंड यस, इट्स वेरी इजी टू से दिस, मैं ये भी मानता हूं कि ये कहना बहुत आसान है, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू इंप्लीमेंट इट. बट देखो अगर इतना ही आसान होता तो हर कोई नहीं कर लेता, तो कुछ ही लोग कर पाएंगे और जो कर पाएंगे वो ऐसे करेंगे, ठीक है जी? मेरा काम है आप लोगों को समझाना, मेरा काम है आप लोगों को बताना. नाउ इट्स अप टू यू दैट वेदर यू वांट टू डू इट और नॉट. सो लेट मी रिपीट दिस प्रोसेस, यू नीड टू सेल्फ इवैल्यूएट योर सेल्फ, यू नीड टू क्रिटिकली एनालाइज योर सेल्फ एंड देन यू हैव टू इंप्रूव दिस. इफ यू फॉलो दिस प्रोसेस नोबडी कैन स्टॉप यू इन लविंग फॉर लविंग द एग्जामिनेशन. And once you start loving the examination, nobody can stop you in clearing the examination. I hope, guys, this video was useful for you. I hope that it is an eye-opener for you. And mark my words, if you do not love the examination, मैं फिर से बोल रहा हूँ एक बार, अगर आप अपनी किसी चीज को प्यार नहीं करते, आप उसको अंजान तक नहीं ले जा पाओगे, right? If you do not love anything, you cannot expect the results, right? So I hope everything is clear. Now I will see you in another session with some another queries of you guys, with some another problem of yours. Till then, keep studying and keep studying hard. Goodbye, take care, and God bless.